अस्सलाम वालेकुम ऑल यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आजकल जैसे ही मौसम चेंज हो रहा है, हर कोई बीमार, बच्चे हैं बड़े हैं सब बीमार। खांसी, एलर्जी, नज़ला, ज़ुकाम और छींके मार मार के बुरा हाल। तो इसलिए आज की वीडियो में जैसे ही मौसम चेंज होता है, उसकी शुरुआत होती हैं, आपका नाक बहना शुरू हो जाता है, गला ख़राब, खांसी, छींकें और इतनी तकलीफ़ साथ अक्सर बुखार भी हो जाता है। तो कैसे एक ही दिन में आपको आराम देने वाली आज की वीडियो है कि एक ही दिन में आपको बहुत जल्दी आराम आ जाएगा, गला भी ठीक आप कर सकते हो, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार सब कुछ। तो हर एक चीज़ के बारे में डिटेल से आपसे शेयर करूँगी, वीडियो को कंप्लीट देखना। और मज़ीद ऐसी रेमेडीज़ आपसे बताने वाली हूँ कि जैसे अब सर्दियाँ हैं तो आप अगर ये रोज़ इस्तेमाल करते रहेंगे, यूज़ करते रहेंगे, तो बच्चे हैं बड़े हैं तमाम उनका विंटर सीज़न बहुत ही अच्छे से गुजरेगा, इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग हो जाएगी और वो बीमारियों से बचे रहेंगे। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें जो सबसे पहले है वो नंबर 1 पे बताने वाली हूँ आपको, एक जुशांदा टाइप कह लें, चाय कह लें, कहवा कह लें। उसमें आपने क्या करना है कि अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा ले लेना है, ठीक है। 1 चम्मच हो जाए, जो छोटी चम्मच होती है उससे कद्दूकश जैसे करते हैं, ग्रेट, ठीक है, ग्रेट करके 1 चम्मच। उसके बाद जी आपने तकरीबन 5 से 6 पत्ते, तुलसी के पत्ते भी इसे कहते हैं, रेहान के पत्ते भी कहते हैं, न्याज़ पो के पत्ते भी कहते हैं, हर जगह से मिल जाता है। और इसकी बड़ी ही प्यारी इसके फूलों की खुशबू होती है, मेरा मोस्ट फेवरेट। तो जी 5 से 6 पत्ते आपने तुलसी के ले लेने, 3 दाने साबुत काली मिर्च के, जो हम हर खाने में अक्सर ऐड करते हैं, 3 दाने, ठीक है, साबुत लेनी है। फिर है जी लौंग। लौंग आपको उसको पता है कितने फ़ायदेमंद है, तो 2 आपने साबुत ही लौंग लेने हैं। एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का ले लेना है, सिनेमन, ठीक है। और शहद, हनी, एक छोटी चम्मच शहद की। इसे बनाने का तरीका क्या है कि आपने तकरीबन 2 कप पानी ले लेना है, ये 1 कप के लिए बता रही हूँ मैं, ठीक है। 2 कप पानी लेके इसे गर्म कर लें और इसके अंदर ये सारी चीज़ें डाल देनी है, सिर्फ शहद नहीं डालना। इन सबको डाल के 5 मिनट तक नॉर्मल दरमियानी सी आंच पे बॉईल कर लें। और जब ये आधा रह जाए, यानी 1 कप रह जाए, तो आपने इसे करके स्ट्रेन करना है, यानी छान लेना है। और गरम गरम इसके अंदर जो शहद है वो मिलाकर गरम गरम पी लेना है। इससे ये होगा कि आपका गला साफ़ हो जाएगा, बलगम निकलना स्टार्ट हो जाएगी और आपके जिस्म को ये गर्म रखेगा, रिलैक्स रखेगा। जो ठंड लग जाती है, ठंडी हवा बच्चों को, बड़ों को, बुज़ुर्गों को, जिससे खांसी, नज़ला, तो उससे आपको आराम रहेगा। तो इतना मुश्किल भी नहीं, ना इतना महंगा है, तो डेली आप बना के पीना स्टार्ट कर दें। नेक्स्ट है जी गला और टॉन्सिल्स का इंस्टेंट रिलीफ। कि गला ख़राब होता है और अक्सर बच्चों में ये प्रॉब्लम ज़्यादा होता है कि टॉन्सिल्स उनको बहुत बनते हैं बाहर की गंदी मंदी चीज़ें खाने से। तो उसके लिए आपने क्या करना है कि 1 गिलास गर्म पानी, उसमें थोड़ा सा तकरीबन 1 चम्मच का तीसरा हिस्सा, यानी 1/3 टीस्पून या टेबल स्पून ले लें, आपने सॉल्ट, नमक का ऐड करना है। इसके अंदर पानी को डाल के इतना गर्म कर लेना है कि आप गरारे कर सकें, ठीक है। 3 दिन, सॉरी, दिन में 3 मरतबा, 3 दिन नहीं कह रही, दिन में 3 मरतबा आपने गरारे करने। उसके बाद जब आपका गला बिल्कुल ठीक हो जाए तो रोज़ाना 1 दफ़ा भी गरारे करते रहेंगे, पूरी सर्दियाँ टॉन्सिल से बचे रहेंगे, इन्फेक्शन से बचे रहेंगे, जो गले में जलन होती है उससे बचे रहेंगे, गले की सूजन ख़त्म हो जाएगी। और ये बच्चों बड़ों सब के लिए बेहतरीन रेमेडी है। इसके बाद नंबर 3 है जी चेस्ट पर जो बलगम जमा हो जाती है, अक्सर सीना खड़ खड़ कर रहा होता है, खांसी के साथ बलगम रेशा सा आ रहा होता है, तो आपने अपने सीने को, चेस्ट को, बच्चे बड़े सब के लिए कैसे साफ़ करना है। पावरफुल इलाज है। इसमें भी आपने क्या करना है कि अदरक का रस निकाल लेना है। अदरक ले लें, उसे ग्रेट कर लें या उसे पीस लें और उसको निचोड़ के 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच शहद और 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर। आपने क्या करना है कि इन सब चीज़ों को मिक्स करके सुबह खाली पेट और रात को सोने से पहले, जब आपको पता है कि अब आपने कुछ नहीं खाना, कुछ नहीं पीना, फिर आप ये यूज़ करेंगे। इससे क्या होगा कि जितनी बलगम है सारी मेल्ट हो जाएगी, आपका चेस्ट क्लियर हो जाएगा, लंग्स आपके साफ़ सुथरे, यानी कि आपके सीने में और जो फेफड़ों में जो बलगम रेशा है उसके लिए ये बेहतरीन। इसके अलावा जिन लोगों के सर में दर्द रहता है, क्योंकि नज़ला ज़ुकाम जब जम जाता है दिमाग में, हमारे सर में, उससे भी दर्द होता है, तो ये उसे भी ठीक कर देगा।
अब जी आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए कि सर्दियाँ बड़े अच्छे से मज़े से गुजारें, उसके लिए कुछ आपको रेमेडी बता देती हूँ कि आपने क्या करना है कि कोई भी ग्रीन टी ले लेनी है, ठीक है। ग्रीन टी ले लें, कोई भी टी बैग, सब्ज़ चाय खुली है, कुछ भी ले लें। वो लेकर आपने अदरक आधा चम्मच अदरक का जूस निकाल लें। इसके अलावा लेमन का एक स्लाइस और थोड़ा सा शहद। आपने क्या करना है कि 2 कप पानी का गर्म करना है, 1 कप की ये रेमेडी है। उसके अंदर गर्म करके उस पानी में उसके अंदर ही आपने अदरक डाल के अच्छे तरीके से पका लेना है। पकाने के बाद जब वो गरम गरम हो तो अगर टी बैग है तो उसके अंदर वो टी बैग रख दें, साथ ही लेमन का स्लाइस डाल दें, साथ ही थोड़ा सा शहद डाल दें। यह आपकी मज़ेदार सी एक टी, एक कहवा तैयार हो जाएगा। इसको आप जब सुबह और शाम 2 टाइम पिएंगे तो कोई भी वायरस आप पर अटैक नहीं करेगा, कोई भी बीमारी जल्दी आप पर असर नहीं करेगी। नेचुरली आप वार्म और एक्टिव रहेंगे, गर्म रहेगा जिस्म, और ठंड, सर्दी, ज़ुकाम, नज़ला इन सब चीज़ों से आप बचे रहेंगे। इसके अलावा कुछ और टिप्स आपसे शेयर कर दूं कि जी सर्दियों में ठंडा पानी मत पिया करें, कोल्ड ड्रिंक्स नहीं पीनी, दही का इस्तेमाल कम से कम करें। अगर दही खाना भी है तो थोड़ा धूप के टाइम, जब सूरज यानी दोपहर में दही का इस्तेमाल कर लें। इसके अलावा रात में अपने पाँव को आप लोग गर्म रखें, मोज़े यानी सॉक्स ज़रूर पहनें, स्टीम लाजमी ले लिया करें डेली जब तक तबीयत ज़्यादा ख़राब है। जब थोड़ी बेहतर हो जाए तो फिर भी अगर एक आध दफ़ा लेते रहेंगे तो मज़ीद क्लियर रहेंगे, ठीक रहेंगे। आपका नाक, आपके चेस्ट सारे क्लियर रहेंगे। इसके अलावा जी सुबह उठकर खाली पेट 1 गिलास गर्म पानी अगर पी लें, उस पर थोड़ा सा शहद और लेमन डालकर पी लें, तो ये भी आपकी इम्यूनिटी, आपकी ताकत, आपकी सेहत के लिए बेहतरीन। क्योंकि नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार ये सब वायरल इन्फेक्शन होते हैं, और ये जितनी मैंने रेमेडीज़ आपसे शेयर की हैं बहुत ही सस्ती हैं, बहुत ही इजी हैं, मिनटों में बनने वाली हैं, लेकिन असर इसका बहुत ज़्यादा। और सबसे गुड अच्छी बात ये है कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, नेचुरल चीज़ों का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। तो इसलिए ये जो नुस्खा है ये हमारी नानी और दादियों के पुराने दौर के ये नुस्खे हैं, लेकिन इनके फ़ायदे और इनका रिज़ल्ट वेरी वेरी बेस्ट। तो जी एक ही दिन में आपको सुकून आ जाएगा, आपको बिल्कुल ऐसे आप पुरसुकून हो जाएंगे। लेकिन 3-4 दिन रेगुलर कर लें तो बिल्कुल आपकी जान छूट जाएगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर बताना। और बुखार की जो मैंने बात की थी, तो बुखार का जब यही नज़ला है, खांसी है, ज़ुकाम है, आपका जो सीना है जाम होता है, तो इन्हीं की वजह से ही बुखार होता है। बुखार असल में कोई बीमारी नहीं, किसी न किसी चीज़ की यानी कोई ना कोई इन्फेक्शन की वजह से बुखार होता है। तो जब नज़ला, ज़ुकाम, खांसी सब ठीक हो जाएंगे तो बुखार ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अच्छे अच्छे फीडबैक दिया करें। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। नेक्स्ट वीडियो में तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।